लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ये हम लोग इसका टाइमिंग चेंज कर रहे हैं। देखिए जेन्युइन डाल रहे हैं, इसका पॉप का पियागो कंपनी का डाल रहे हैं, ओरिजिनली डालें, देसी ना डालें। अब इसे सबसे पहले हम लोग रस्सी से बांधेंगे टाइमिंग चेन को। हम लोग बांध दिए रस्सी से। अब इसे धीरे धीरे आराम से डालेंगे। ये हम लोग चला गया नीचे। इसके बाद अब नीचे दिखाते हैं आपको। इस साइड आके दिखाते हैं। ये आगे हम लोग टाइमिंग चेन हम लोग डालेंगे इसमें। हम लोग डाल दिए हैं। किया है चलिए ऊपर चलिए। इसे हम लोग बैठाएंगे। देखिए सबसे पहले हम लोग ये रस्सी खोलेंगे। ये हम लोग रस्सी खुल गया। अब हम इस टाइमिंग चेन को यहाँ बैठाएंगे गरारी पे। हम लोग टाइमिंग चेन बैठ गया है एक साइड। हम लोग टाइमिंग चेन बैठ गया है फ्रेंड्स। अब इसका हम लोग टाइमिंग मिलाएंगे पहले। हम लोग टाइमिंग सेंटर आ गया है। हम लोग टाइमिंग चेन बैठ गया है। देखिए इसका टाइमिंग यहाँ पे सही है। ये देख रहे हैं, ये 30 और ये टाइमिंग का दोनों सेम में है। अब हम इसे अभी से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है या टाइमिंग हम लोग का आउट है। अब देखिए फ्रेंड्स, अब स्टार्ट करेंगे गाड़ी हम लोग। मारिए स्टार्ट, मारिए तो सर, मारिए स्टार्ट, मारिए। स्टार्ट हो चुका है। देखिए खुला है सब कुछ, सारा कुछ खुले पे हम लोग स्टार्ट किए हैं। बंद कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स।